Hello and welcome everyone in the classroom of Punya Study Circle. Dear students, in this lecture, we are going to learn about how to calculate new profit and loss sharing ratio and sacrificing ratios with the help of surrender ratios given in the questions at the time of admission of a new partner. बच्चों यहाँ हम लर्न करेंगे कि हमें नया अनुपात कैलकुलेट करने के लिए और त्याग अनुपात कैलकुलेट करने के लिए सरेंडर रेशियोज को या वो पोर्शन अपने हिस्से का जो पुराने साझेदारों ने नए साझेदार के लिए अपने हिस्से में से समर्पित किया है उस समर्पण के भाग की सहायता से हम किस प्रकार से नया अनुपात और साझेदारों का या पुराने साझेदारों का त्याग अनुपात कैलकुलेट कर सकते हैं. We will try to understand this concept with the help of few accounting problems. Very first accounting problem I have mentioned here, A and B are partners sharing profit and losses in 7-3. She moves everything into partnership. Here, earlier there were two partners, namely A and B. Now they decided to admit C or to introduce C as a new partner with the conditions mentioned in their partnership deed. A surrenders 1/7 of his share in favor of B, in favor of C. And B surrenders 1/3 of his share in favor of C. यहाँ पर कहा गया है बेटे, A अपने हिस्से का 1/7 भाग समर्पित करता है नए साझेदार C के लिए. वहीं B अपने हिस्से का of means multiplication, अपने हिस्से का जो भी उसका हिस्सा है उसमें से 1/3 भाग को समर्पित करता है किसके लिए, आने वाले नए साझेदार C के लिए. So, सबसे पहले यहाँ हमें समर्पण किए गए भाग की सहायता से साझेदारों का त्याग अनुपात, नए साझेदार का अनुपात जिस हिस्से के लिए उसको शामिल किया गया है और पुराने साझेदारों के नए अनुपात की गणना करनी पड़ेगी पुराने अनुपात में से त्याग अनुपात को घटाकर. सो लेट मी स्टार्ट कैलकुलेटिंग. हियर वेरी फर्स्ट वी नीड टू कैलकुलेट सैक्रिफाइस रेशियो. Sacrifice ratio for old partner A. A surrenders 1/7 of his share. What is his share? His old share was 7/10. So he would share 1/7 of 7/10. You can easily calculate it. It means 7/70 portion will be sacrificed by A from his old share in favor of C. सी अपने हिस्से में से 7/10 का त्याग करेगा, 7/70 का त्याग करेगा किसके लिए, सी के लिए. वहीं बी का सैक्रिफाइस कितना रहेगा, बी का पुराना अनुपात है 3/10, ही विल सैक्रिफाइस 1/3 ऑफ हिज शेयर, वो अपने हिस्से का 1/3 भाग. काका मीन्स मल्टीप्लीकेशन 3/30. अगर हम इन दोनों भागों को एड करें इट मीन्स वी विल कम आउट विद द शेयर ऑफ सी. अगर सी का हमें न्यू रेशियो कैलकुलेट करना पड़े, रेशियो ऑफ सी दैट विल बी 7/70 प्लस 3/30. हियर वी कैन कैलकुलेट द रेशियो फॉर द पोर्शन फॉर विच सी इज एडमिटेड इन टू पार्टनरशिप. 210 इज गोइंग टू बी द एलसीएम, 3721 हियर, 7321 प्लस 210/37, 7321. The new ratio for C will be 42/210. Now we need to calculate new ratios for A and B. How we can calculate new ratio? Old ratio minus their sacrifices ratio. Here we had the old ratio of A. Old ratio of A was 7/10. Now he has sacrificed 7/70 or 1/10. You may simply subtract 7/70. Here we are having 49 minus 7. It means 42/70. Here, new ratio for B. B old ratio was 3/10 minus 3/30. What he has sacrificed in favor of C. So here we can come out with the new ratio of B. 30. 9 minus 3. That means 6/30. By putting all these new ratios together, we can calculate the exact proportion in which all the partners will be sharing profit and losses in the time to come. That means A's ratio 42/70, B's ratio 6/30, and C's ratio 42/210.
here you can take common LCM, which is 210. 210 upon divided by 70. 3. 42 into 3. 126. Then 210 divided by 30. 7. 76. 42. And 42. This will be the new ratio between A, B and C after admission of C as a new partner with the help of surrender ratios or the surrenders made by old partners. We can calculate the sacrifices made by the old partner as well as the portion for which the new partner is admitted into partnership. Now we will try to understand a different problem of the same nature in order to understand completely this. Here we are having another problem of same nature with a little bit difficult composition. Let me read it for you. P2 and R are partners sharing profit and losses in 5-3-2. P2 और R साझेदार हैं जो लाभ हानि अनुपात को या लाभ हानि को अपने 5:3:2 में विभाजित करते हैं जो कि उनका लाभ हानि अनुपात है. S is admitted as a new partner for 1/5 share. S को नए साझेदार के तौर पर साझेदारी संस्था में शामिल किया गया है जो कुल लाभ का 1/5 हिस्सा प्राप्त करेगा. He will get 1/5 share. And this share will be sacrificed by the old partner. ये जो share है ये sacrifice किया जाएगा पुराने साझेदारों के द्वारा. So now we are to make effort to understand in which way the old partners are going to surrender some share from their profits in order to make the profit that is to be provided to the S. Here, यहाँ हमें ये जानने की जरूरत है बेटे कि कौन सा साझेदार अपने हिस्से में से कितने भाग का समर्पण करेगा इसके लिए आने वाले साझेदार के लिए. स्टेटमेंट इज गिवन थ्री सेक्रीफाइजेस 1/10 फ्रॉम हिज शेयर. अपने हिस्से का 1/10 कौन सेक्रीफाइज करने वाला है. पी फ्रॉम हिज शेयर का मतलब लेस. फ्रॉम मीन्स लेस. सो यहाँ सबसे पहले हमें पी का सेक्रीफाइज करना पड़ेगा. वट वुड बी हिज सेक्रीफाइज 1/10 ऑफ हिज शेयर. जो सेक्रीफाइज आएगा अगर उसको हम पी के ओल्ड रेशियो से सब्सट्रैक्ट कर दें इट वुड बी द न्यू रेशियो ऑफ पी. देयर आफ्टर इट इज गिवन रिमेनिंग शेयर वाज प्रोवाइडेड बाय 2 and R in 2:1. जो बचा हुआ हमारा हिस्सा है वो क्यू और आर प्रोवाइड करेंगे किस अनुपात में. 2:1 में. तो बचा हुआ हिस्सा हम कैसे कैलकुलेट करेंगे किस में से बचा हुआ. इस 1/5 के अंदर से 1/5 में से हम वो हिस्सा लेस कर लेंगे जो हिस्सा पी पहले ही प्रोवाइड कर चुका है. जो रिमेनिंग रहेगा उस हिस्से में से कैलकुलेट किया जाएगा 2/3 and 1/3 ताकि हम ये डिसाइड कर सके व्हाट वुड बी सेक्रीफाइस ऑफ क्यू एंड आर. तो सबसे पहले हम पी के लिए कैलकुलेशन करते हैं. पी इज सेक्रीफाइस हिज होल शेयर इज 5/10 एंड ही वुड सेक्रीफाइस 1/10 ऑफ इट. इस हिस्से का 1/10 वो सेक्रीफाइस कर रहा है किसके लिए. एस के लिए. सो व्हाट वुड बी इट्स 1/10. दिस इज गोइंग टू बी 1/20. 1/20 हिस्से का सेक्रीफाइस किया है किसने पी ने किसके लिए आने वाले नए साझेदार एस के लिए. सो अगर हमें न्यू रेशियो चाहिए पी का पी इज न्यू रेशियो. In that case, we need to subtract sacrifice from his old ratio. Old minus sacrifice is new. 5/10 - 1/20. It would be 10 - 9 - 1/20. 9/20. 9/20 हिस्सा मिलेगा भविष्य में P को कुल लाभ में से. अब हमें गणना करनी है रिमेनिंग सेक्रीफाइस विच विल बी मेड बाई 2 and R in 2:1. सेक्रीफाइस किसका इसमें से. रिमेनिंग सेक्रीफाइस टोटल सेक्रीफाइस करना है 1/5. 1/5 में से कितना सेक्रीफाइस किया है इन्हें 1/20. 1/20 को सेक्रीफाइस कर ही चुका है. सो रिमेनिंग सेक्रीफाइस हमारा कितना रहेगा 20/5 - 4 - 1 - 3/20. ये 3/20 सेक्रीफाइस किया जाएगा क्यू और आर के द्वारा 2:1 में. तो आए जाने का प्रयास करते हैं कि क्यू कितना सेक्रीफाइस करेंगे. क्यू सेक्रीफाइस रिमेनिंग सेक्रीफाइस है 3/20 ऑफ दिस 3/2/3 2:3 दे रखा है बेटे. 2/3 सेक्रीफाइस करने वाले हैं क्यू और क्यू के सेक्रीफाइस को हम क्यू के हिस्से से सब्सट्रैक्ट करके उसका नया अनुपात कैलकुलेट कर सकते हैं. इट वुड बी 6/6
60 और यू में कॉल इट 1/10। अगर हमें क्यू के न्यू शेयर की गणना करनी है तो हम क्या करेंगे, जो क्यू का पुराना शेयर है 3/10, यहां दिया गया है 3/10, आर का कितना हिस्सा दिया गया है 2/10, सो 3/10 में से हम उसका सेक्रीफाइस लेस कर देते हैं विच इज 1/10, सो नया हिस्सा कितना आएगा 2/10, ये नया अनुपात आ गया किसके लिए, क्यू के लिए। अब ऐसे ही हम आर के लिए सेक्रीफाइस रेशियो कैलकुलेट करेंगे, सबसे पहले आर कितना सेक्रीफाइस करेंगे, जो 320 रिमेनिंग सेक्रीफाइस है उसका 1/3 सेक्रीफाइस करेंगे, वो दैट मीन्स 3/60 और यू मे कॉल इट 1/20, ये सेक्रीफाइस रहेगा किसके द्वारा, आर के द्वारा। सो आर का न्यू शेयर कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करें, आर के ओल्ड शेयर में से विच वॉज 2/10 -1/20 लेस कर दें, आर के लिए हमें नया अनुपात मिल जाएगा, व्हाट वुड बी इट 20 4-1 दैट मीन्स 3/20। सो नाउ वी आर हैविंग सेक्रीफाइस रेशियो मेड बाय ऑल थ्री पार्टनर P2 एंड R एज वेल एज न्यू रेशियो। सबसे पहले हम सेक्रीफाइस रेशियो की बात करें, व्हाट वुड बी सेक्रीफाइस रेशियो, 1/20 सेक्रीफाइस किया है P ने, उसके बाद आते हैं क्यू ने सेक्रीफाइस किया 1/10 और हमारे आर ने सेक्रीफाइस किया 1/20। अगर हम एलसीएम लेके इसको सोल्व करें 20 1 2 1, ये रहेगा हमारा रेशियो 1:1 हमारा सेक्रीफाइस रेशियो रहेगा। अगर हम न्यू रेशियो की बात करें, न्यू रेशियो हमारा यहां दिया गया है, इसका न्यू रेशियो 9/20 9/20। उसके बाद हम बात करते हैं क्यू के लिए, क्यू का नया हिस्सा है 2/10, 2/10 को आप 4/20 भी बोल सकते हैं। देर आफ्टर वी आर हैविंग न्यू रेशियो ऑफ आर दैट इज 3/20 और यहां दिया ही गया है हमें एस के लिए, या ये सारे सेक्रीफाइस अगर आप ऐड करें दैट मीन्स 1/20 +1/10 +1/20 इट वुड बी 1/5। सो हेयर हम 1/5 ही लिखते हैं, यहां आप नए अनुपात की गणना करेंगे, 20 वुड बी एलसीएम 9:4:3:4 इट वुड बी द न्यू रेशियो अमंग ऑल द पार्टनर्स आफ्टर एडमिशन ऑफ एस एज ए न्यू पार्टनर। आई एम श्योर दैट यू हैव अंडरस्टैंड द वे how you have to understand the problem and to provide accounting treatment to it in order to come out with the sacrifice and new profit sharing ratio with the help of surrenders made by old partners in different portions with different composition. Thank you very much for watching us. Have a good day.